Hello everyone, this is class 10th poetry, the fountain poem which I am going to start. It is composed by the great poet James Russell Lowell. The poet James Russell Lowell giving the message to all of us that we should follow all the qualities of a fountain, then we can lead to the success. Let's start the poem. Into the sunshine, full of the light, leaping and flashing फ्रॉम माउंटेन लाइट। सूर्य के प्रकाश में यह फव्वारा प्रकाशवान रहता है, अर्थात प्रकाश से भरा रहता है। लीपिंग एंड फ्लैशिंग फ्रॉम माउंटेन लाइट, यह सुबह से लेकर रात तक उछलता रहता है तथा चमकता रहता है। हेयर द लीपिंग मीन्स उछलना एंड द फ्लैशिंग मीन्स चमकना। Into the moonlight, whiter than snow, waving so flower-like when the winds blow. चंद्रमा के प्रकाश में यह बर्फ से भी अधिक सफ़ेद दिखाई पड़ता है। Waving so flower-like when the winds blow, जब हवाएं बहती हैं तो यह एक फूल की भांति हिलता हुआ प्रतीत होता है। Into the starlight, rushing in spray, happy at midnight, happy by day. तारों के प्रकाश में या फव्वारा फुहारों के रूप में इधर उधर भागता हुआ या उछलता हुआ दिखाई पड़ता है। हैप्पी एट मिडनाइट, हैप्पी बाय डे, या फव्वारा आधी रात को भी प्रसन्न दिखाई पड़ता है तथा दिन में भी प्रसन्न रहता है। एवर इन मोशन, ब्लिसम एंड चेरी, स्टिल क्लिम्बिंग हेवन वॉर्ड, नेवर अ वेरी। यह फव्वारा सदैव गतिशील रहता है। ब्लिसम एंड चेरी, प्रसन्न तथा प्रफुल्लित रहता है। स्टिल क्लिम्बिंग हेवन वर्ड, नेवर अ वेरी, यह सदैव आकाश की ओर गतिमान रहता है, आकाश की ओर चढ़ता हुआ दिखाई पड़ता है। नेवर अ वेरी, कभी भी थकान महसूस नहीं करता। ग्लैड ऑफ ऑल वेदर्स, स्टिल सीमिंग बेस्ट, अपवर्ड और डाउनवर्ड मोशन दाई रेस्ट। यह फव्वारा सभी प्रकार के मौसमों में प्रसन्न रहता है। स्टिल सीमिंग बेस्ट, सदैव सबसे अच्छा दिखाई पड़ता है। अपवर्ड और डाउनवर्ड मोशन दाई रेस्ट, चाहे वह ऊपर की ओर चढ़ रहा हो या नीचे की ओर आ रहा हो, वह सदैव प्रसन्न दिखाई पड़ता है, सदैव सबसे अच्छा दिखाई पड़ता है। मोशन दाई रेस्ट, यह सदैव गतिमान रहता है, अर्थात इसका गतिमान रहना ही इसका आराम है। फुल ऑफ नेचर, नथिंग कैन टेम, चेंज्ड एवरी मोमेंट एवर द सेम। फुल ऑफ नेचर मीन्स इट इज़ फुल ऑफ नेचुरल एनर्जी। इट मीन्स यह प्राकृतिक शक्ति से भरा हुआ होता है, कोई भी इसे अपना पालतू नहीं बना सकता, अर्थात कोई भी इसे अपने अधीन नहीं कर सकता। चेंज्ड एवरी मोमेंट एवर द सेम, यह प्रत्येक क्षण बदलता रहता है फिर भी सदैव एक समान रहता है। सीजलेस एस्पायरिंग, सीजलेस कॉन्टेंट, डार्कनेस और सनशाइन दाई एलिमेंट। हेयर द सीजलेस मीन्स निरंतर, एस्पायरिंग मीन्स चढ़ते रहना, कॉन्टेंट मीन्स संतुष्ट, एलिमेंट मीन्स गुड। सीजलेस एस्पायरिंग, यस निरंतर पर की ओर चढ़ता रहता है। सीजलेस कॉन्टेंट, निरंतर संतुष्ट रहता है। डार्कनेस और सनशाइन दाई एलिमेंट, चाहे वह अंधकार हो या अंधेरा हो या सूर्य का प्रकाश हो, यही उसका गुण है। The last stanza is, glorious fountain, let my heart be fresh, changeful, constant, upward like thee. In the last stanza, the poet James Russell Lowell is saying to the fountain that, हे शानदार फव्वारे, मेरे हृदय को भी ताज़ा, परिवर्तनशील तथा स्थिर बना दो तथा मैं भी तुम्हारे प्रकार सदैव ऊपर की ओर बढ़ता रहूं।
Here the poet means that he want to lead to the success with a fresh, changeful and constant mind. Then that's all. This is the end of the poem. In this poem we get the message that if we remain same in every weather, in every kind of situation, then we can lead to the success.